أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ و طیب الصنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر دوستوں لالا موسیٰ سے براہ راست صاحب کی خدمت میں حاضر ہوں اور اس وقت میں میرے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں استاد فیصل کمار جن کا تعلق شہر لالا موسیٰ سے ہے اور انہوں نے بیساکھ 2022 میں ان کی چھت نے بڑی شاندار کارکردگی کی اس کے ساتھ ساتھ دوستو پہلے تو میں ان کے ساتھ ہماری کوئی چھوٹی سی گفتگو ہوئی آئیے دوستو میں ان کے آپ کو ان کا جنون ان کا آپ کو میں شوق دکھانے جا رہا ہوں پہلے آپ ان پرندوں کا شوق کریں جو کبوتر ان کے اسکارڈ میں اڑے اور جنہوں نے کامیابی کے لیے ان کا بڑا عام کردار رہا تو آئیے ہیرا آپ کو کبوتروں کا شاہ صاحب کے ساتھ شوق کروا رہا ہے اور میں شاہ صاحب سے یہ کہوں گا کہ جو اچھے کبوتر ان کے اڑے ہیں ایک دو جنہوں نے اچھی ٹائمنگ دی ہے ان کا بھی لوگوں کو وہ دوستوں کو شوق کروائیں جی شاہ صاحب انہوں کا شوق کروائیں نارے سے باہر لے شاہ جی اتھے نہیں اتھے اتھے لے شاہ جی اتھے ہوں بس ٹھیک ہے چھوڑ دے وہ تے اوتھے کھلو گے تسی اوتھے کھلو گے انہاں میں اینڈ دے رہا ہوں بس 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 یہ ہیرا بھٹ صاحب ماشاءاللہ یہ آپ کے پلیٹ فارم سے یہ میرے گھر کے اوتھے کھلو گے شاہ جی بولے یہ چاروں نارے جی ٹھیک ہو گئے جو اس کوارڈ میں شامل تھے اور تین پھرتوں میں جو ہے وہ سات ہر ایک پھرت میں جو ہے سات کبوتر اڑانے تھے وہ دوسری پھرت میں جو ہے وہ دو میرے دو کبوتر کام ہوئے ہیں تو باقی یہ چار نر ہیں اور یہ سات تین مادا اوتھے شاہ جی ادھر ہاتھ رکھو پر اچھا بھائی فیصل جی اے دسو جڑے او کبوتر پہ دندے ہوگو نا دو کبوتراں نے 26 ہور 27 گھنٹے مارے نے جڑے جی وہ ایک یہ ماشاءاللہ جنو رنگ لگے ہے جی جی دوسرے نمبر پہ جس کی پورٹ کے اوپر رنگ لگا ہوا ہے جی یہ اور ایک سیکنڈ جو دوسری پھر تھی اس کی 6 میں ہی وہ تین روزہ والے میں اور اس میں جو ہے وہ اپنا رات جو ہے نا رات باہر رہ گیا چاہے اس کا سمانی دشمن حلا میں اس طرح کی کوئی وجہ نات بنی ہے تو میرے پاس جو ہے وہ ایک موجود ہے ان میں سے ٹھیک ماشاءاللہ جی استاد فیصل کمار صاحب جی انہوں نے پروازی کبوتر نے یہ پانچ نمبر ہے ماشاءاللہ جی جی یہ جو فرسٹ پہ ہے جی یہ سیکنڈ بھی ہو گیا اور یہ ماشاءاللہ یہ چار نمبر ہے جی ٹھیک ہو گیا چار نمبر ہے جی اور 20 نمبر بٹیرا ہے اور یہ 32 نمبر سیانا ہے 20 نمبر بٹیرا اور 32 نمبر سیانا جی سیانا جی اچھا اچھا لالا جی کرتا ہوں میں ایک منٹ سر اوکے نا یہ نا اوکے کر لیا یس کر لیا یس کتے ہیں چلو ٹھیک ہے شاہ جی چھاڑ دیں بس اچھا استاد جی اے کیڑے دو نے جی انہاں دا اے ماشاءاللہ پہلا یہ والا پہلا جو فرسٹ پہ ہے یہ 32 یعنی 32 نمبر ہے 32 نمبر ہے جی یا سیانا سیانا 32 نمبر اس بریڈ کا نام ہے سیانا اور یہ 20 نمبر بٹیرا فیملی میں سے بلڈ لائن میں سے جی اور یہ جو ہے تھرڈ ہے یہ چار نمبر پرندے ہیں میرے یہ والا اور یہ ماشاءاللہ میرے پانچ نمبر پرندہ ہے یہ والا پانچ نمبر پرندہ میرا ماشاءاللہ یہ جی جی شاہ جی ہاتھ نہ تھوڑا اکٹھیا کروں گا یہ چاروں بھائی ہیں جی ماشاءاللہ چاروں بھائی ہیں جی چارے نر تہانوں دکھا رہے ہیں جی اس چھت کے اس چھت جی استاد فیصل کمار دے جی تہانوں نراں دا شوق کرا رہے ہیں جی جڑے ٹورنامنٹ دے وچ چیمپئن بنے نے جی چیمپئن لالا موسیٰ جی جی چیمپئن لالا موسیٰ چکوڑی شیر غازی مہر نعیم صاحب چکوڑی شیر غازی مہر نعیم صاحب جی السادات السادات نعیم شہباز جٹ صاحب نعیم شہباز جٹ صاحب جی انہاں کپاں دے چیمپئن بنے نے جی چیمپئن لالا موسیٰ جی ہے ون ڈے اپنا صوفی افضل صاحب اور حاجی شریف صاحب ون ڈے صوفی افضل صاحب میموریل ون ڈے جی انہاں دے وی چیمپئن بنے نے جی
लगातार तीन साल तू जी चैंपियनशिप जी उस्ताद फैसल कुमार साहब और कोल है जी। और माशाल्लाह जी वो एक बात रह गई थी, ये चकोड़ी शेर गाजी में भी माशाल्लाह मैंने हैट्रिक की है लगातार तीन साल का, इसमें भी चैंपियन हूं मैं। चकोड़ी शेरगढ़ या चकोड़ी शेर गाजी जिसमें सारा सराउंडिंग है अपना, बड़ी बड़ी अच्छे बड़े नामवर उस्ताद है उसमें माशाल्लाह साहब भी, उनसे शौक करने का और उनसे सीखने का भी भरपूर मौका मिला है। मेयर नईम साहब के प्लेटफार्म से तो अल सदा से भी, उसके बाद एक लाला मुसा सिटी का था क्लोज, उसमें भी अल्लाह का बड़ा करम रहा है। आज तो मादियों का शौक कराइए, आप मादियों का शौक कराइए जी। माशाल्लाह जी मादिया ने जी कंध और थोड़े शाह चेके करो ने कंध के नाल होना फिर फोटो सही आती बस डरदिया ने ना ये मेरे घर के अपना 40 नंबर है जी, 40 नंबर नाम दिया हुआ, ये तीन ब्लड का है मिक्सचर। तो उसके बाद ये मेरी इसकी माँ जो है चैंपियन हुई है, दो तीन साल से आ रही है जो लिखी जाती है लिस्ट पे वो सलेटी के नाम से लिखी जाती है, उसकी पहचान सलेटी है। ये जो हॉकी है तो माशाल्लाह उसकी जो उसकी बेटियां भी इसी तरह जो है वो मादा जो कारकर्दगी सारा अंजाम दे रही है जी, खुशकिस्मती है हमारी। और साथ वो बटेरा फैमिली से है वो भी सही जी, ये माशाल्लाह 7 नंबर बटेरे हैं मेरे जी, जो चिट्टे कानों वाले उनमें से। तो ये सारा माशाल्लाह ये तीन माता है माशाल्लाह जी। स्क्वाड में जो हालिया पांच जो पीछे चैंपियन बने ये तीन रोजा के जो चैंपियन है उनमें, और जो पांच फिरतों वाला है उनमें से भी माशाल्लाह हर टूर्नामेंट में लीड कर रहे हैं हम 190 घंटे कुछ मिनट पे। तो उसके बाद हमारे एक नहायत ही मोजन बड़े भाई उमर जट साहब, उस्ताद उमर जट साहब, राजा इफ्तार काका साहब के जो लाडले शागिर्द हैं वो माशाल्लाह वो एक टूर्नामेंट इस्लामी पाकिस्तान जो एहसान गोरसी साहब के हैं उसमें 12-13 घंटे हमसे ऊपर है और दूसरे नंबर में है। बाकी जो है ये करो थे रोशनी अपना देवना मंडी बेगा वाला चंडाले वाला वो जो उड़ रहे हैं पांच फिरतों वाले माशाल्लाह, उनमें हम जो है वो अभी तक तीन फिरतों के लिहाज से जो हमारा टोटल है वो 190 घंटे कुछ मिनट है। अच्छा उसमें हम आ गए हैं जी, बाकी अल्लाह खैर करे दो रह गए कल फिरता है और एक 14 को माशाल्लाह। ये माशाल्लाह जी मैं हीरा भट्ट साहब का जो है वो उनकी जगह थोड़ी सी संभाली है मैंने, ये साइड पे मैंने बाड़ लगाई हुई है। ये बाढ़ का सिस्टम है, ये सामने जो है ना शहर में ज्यादातर जो है ना रात को परिंदा जो है ना जो अंधेरे में जो है ना वो मिस हो जाता है, जिसकी वजह से अब मैंने ना पहले जाल नहीं था तो अब ये जाल है, ऊपर जाल के आगे ये सीढ़ी मैंने बनवाई है कि अगर कोई परिंदा थका हुआ हो या कोई प्रॉब्लम हो तो ऊपर से जाकर जो है ना इजीली उठा लिया जाए। तो ये नीचे वाला जाल था जो सबका, ये उनकी एक टेंशन है सारी जो आगे लगाए हुए थे ये, तो इसी तरह ये अब मैं सीढ़ियों पे जा रहा हूँ।
ये ले जी, मैं आगे होके जाता हूँ। आप नहीं है, अभी कोई नहीं। ये सीढ़ी है जी, माशाल्लाह। ये गुलाम खास साहब जो इस तरह जो है ऊपर की तरफ रुख करते आते हैं, तो जहाँ भी परिंदा हो आ जाए। फसल भाई तुझी दे। ये छत का ये हाइट जो है वो 10 फुट है, इसकी ऊपर से लंबाई इसकी जो है वो 23 है और चौड़ाई इसकी जो है वो 40 है, यानी 14 है। तो ये छत का जाल का ऊपर वाला व्यू है। हम इजीली जो है ना वो स्टिक लेके जो है वो जो हने बने हुए हैं ये उसमें को उतार होता है, इसमें उतार भी लेते हैं और वापस नीचे उतार भी देते हैं। मैंने लास्ट तक टच लिया हुआ बड़ा इजीली माशाल्लाह। ये शुरू देखने में जो है ना वो थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रहा था, लेकिन जब ये इस्तेमाल यूज में आया तो ये बड़ा मजा आया। सब लोगों ने फिर बड़ा लाइक किया, पसंद किया। अब इसी तरह जब परिंदा इधर बैठा हुआ होता है तो यहाँ नीचे जो है वो नीचे जो है चले जाते हैं खुद ब खुद ही। ये पानी वगैरह परिंदों के लिए रखा हुआ है। और ये आप व्यू दिखाएंगे जी सारे शहर का जी, लाला ये मस्जिद बिलाल है जी, अल्लाह का घर माशाल्लाह जी। जी ये सारा व्यू है। अब ये मस्जिद अंसारी का, अंसारी उसका ये मीनार है। इसी तरह ये आपको लाला मूसा की जो है वो जहां तक रसाई है इस कैमरे की वो आपको दिखाई दे रही होगी। जुबैर गोरसी साहब है जी, वालेकुम सलाम। ये चंडाला शरीफ से जी, बड़े अच्छे भाई और माशाल्लाह सुपर अली भट्ट साहब, लवली अली भट्ट साहब, लव यू भाई जान। सलाम देंगे जी। जी बिल्कुल जी, वालेकुम सलाम। ये हमारे दिल जानी है जी, लाला जी रंदा सलाम से, लाला अब्दुल माजिद साहब का भी जो है वो सलाम, अली भाई अली भट्ट साहब को सलाम। मेरी कबूतरी कबूतरबाजी में जो है वो नित नई ब्लड लाइन में इनका बड़ा हाथ है जी। ये हीरा भट्ट साहब जो ये अपना माशाल्लाह लाला अब्दुल माजिद साहब के साथ जो है वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं और इस शौक को परवान चढ़ा रहे हैं और हमारे बंदा नचीज जैसे शौकों को जो है वो हर लवर कबूतरबाज तक पहुंचा रहे हैं जी। ये जी ठीक हो गया सर, ये जी थले लाला जी ने, ये नीचे हाजी साहब, ये हाजी साहब है जी हमारे, अल्लाह इनको लंबी सेहत वाली जिंदगी अता करे। बड़े आसान तरीके से अपनी जो है वो ड्यूटी सारा अंजाम दे रहे हैं और खुशकिस्मत है ये कबूतर परवरी के मुतलका अल्लाह ताला ने इनकी ड्यूटी लगाई हुई है और पूरी ईमानदारी से जो है वो अदा कर रहे हैं। इसी तरह जो है वो अदा करते रहे और उतना ही स्टॉप करने का कबूतरों की बकरी। ये माशाल्लाह नेक्स्ट सीजन के लिए जो है वो इनकी तैयारी चल रही है सारी है। ये माशाल्लाह ये पट्टियां 8-9-10 पर के 5 पर का घर की है। अंदर लाइट है जी, लाइट है, लाइट आ रही है, चेक करवाए जी। पट्टियां जी सीजन वास्ते तैयार हो, जेठ दे सीजन वास्ते, जेठ जी जी जेठ दे सीजन वास्ते तैयार हो रहे हैं जी पट्टियां पट्टे जी। नेक्स्ट इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह जी इस सीजन में इनको प्रैक्टिस देंगे, आज ही करेंगे। इसी तरह आए बाहर ये मैंने अपने ये ऊपर वाला खुडे के आगे जो जाल लगाया हुआ है, इसी तरह ये बरामदा रखा हुआ है, फिर आगे जाल लगाया है। इसी तरह इसके वायर जो है ना अगर धूप ज्यादा देनी हो तो फिर मैंने इसको साथ ये टच किया हुआ है। ये भी माशाल्लाह पट्टियां पट्टियां जी जनाब, तो काशिफ जरगर साहब जनाब के। ये एक टेंशन है ऊपर वाले जाल की, ये इधर से ऊपर भी चले जाते हैं नीचे भी आ जाते हैं। अब जोड़ा वाला का शौक कराना नहीं, पहले उतो कराओ से जोड़े के बाद वो शौक करा देता है, उड़ने वाले शौक करवा दिया।
माशाल्लाह जी फैसल बस उस्ताद फैसल साहब होरां दा तुहानू छत दा शौक कराया जी इंशाल्लाह तुहानू थल्ले जाके ना जोड़ियां वाले कबूतरां दा शौक करावां ते लल्ला जी इस वक्त नमाज पढ़ रहे ने नमाज पढ़ लैंदे हो तो फिर इंशाल्लाह तुहानू बाद च शौक करांगे जी जोड़ियां वाले कबूतरां दा जी हाँ जी भाई फैसल जी और कोई गल करना चाहो जी अज तुसी जेड़ा माशाल्लाह बड़ा अपने एक्सपेंसिव टाइम दे विचो जेड़ा ओ सानू टाइम दित्ता जज़ाकअल्लाह साडे कोल ते अल्फाज़ नहीं माशाल्लाह असि परदेसी भरावां वास्ते जी शौक करा रहे हैं जी जेड़े परदेश बैठे ने जी बिल्कुल जी साहब दोस्त अहबाब जितने देख रहे ने जिन्हां नहीं देखिया देखणगे सब नू जनाब मेरी तमाम टीम वर्क और पार्टी मेंबरान दी तरफों राजा इफ्तार काका पार्टी चेयरमैन ग्रुप दी तरफों जनाब बहुत बहुत सलाम प्यार और साडे वास्ते और तमाम दोस्त अहबाब जेड़े इस शौक शोक ना मुनसलिक ने सब वास्ते जेड़ा वो दुआ करो अल्लाह ताला जेड़ा परिंदे क्योंकि गर्मी की लो जेड़े चांसेस वगैरह या माहौलियात हवावां भी बहुत सारे जेड़ा असरअंदाज हो रही ने परिंदा है माशाल्लाह मासूम ओदे वास्ते जेड़ा दुआ करो कि बाहरीयत अपने घर में वापस आन बाकी इंशाल्लाह जैसे जैसे नतीजे आवणगे वो फिर लाला जी अगे ही हाजिर ने पूरे जिले गुजरात साडा पेज है जी पिजन स्पोर्ट्स मैगजीन साडा पेज है इनू ज्यादा ज्यादा शेयर करो लाइक करो साडे जिन्ने भी प्रोग्राम ने पिजन स्पोर्ट्स मैगजीन जां साडा चैनल यूट्यूब चैनल है जी लाला अब्दुल माजिद वान यूट्यूब चैनल है साडा जी उन्हें तो दोस्तों आपको आपने उस्ताद फैसल आप लारा मूसा उनकी छत का आपने विजिट किया जुनून आपको नजर आया होगा जानों के बनावट से और ये बिल्कुल लारा मूसा के शहर में सेंटर में शो कर रहे हैं और मैं समझता हूँ उन परिंदों की बड़ी कमाल है कि इर्द गिर्द छतें भी होंगी जाल भी होंगे चिड़ीमारी भी होती होगी जी जी बहुत ज्यादा जी टोली वाले जो शो का हजरात मेरे भाई बहुत ज्यादा है लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह परिंदे फिर वो आदि करने पड़ते हैं लगाने सुबह के टाइम पे वो कबूतर उड़ा देते हैं जो ऊपर ही नहीं जाते उसके बाद वो जब सात कबूतर हम उड़ाते हैं वो नीचे नीचे घुमाते हैं ऊपर नहीं जाने देते अगर वो ऊपर चले जाते हैं शाम को आते हैं जब तो वापसी पे बहुत ज्यादा तंग करते हैं रात को जब परिंदा घर बैठते हैं वापसी पे नीचे से उड़ाएंगे जिसने कभी भी नहीं ना उड़ाए जब हमारा कप बाल वगैरह आएगा उस दिन लाजमी हर सूरत उड़ाएंगे जानबूझ के उड़ाएंगे साहब की ये बात मैं इसको नोट्स करूंगा उसकी बड़ी वजह कि आप लोग इजतनाब किया करें आप भी शौकीन है क्योंकि इन लोगों की साल भर की एक मेहनत होती है तो उस दिन जिस दिन खास करके टूर्नामेंट की उड़ान होती है अगर उस दिन आप बैठ के शौक देखें अगर आप खुद शौक में इन्वॉल्व नहीं है तो दूसरों का शौक भी खराब नहीं करना चाहिए इस तरह आप परिंदों का नुकसान हो सकता है आप लोग इन चीजों से इज्तनाब किया करें एक ही सफर के मुसाफर हैं आप भी शौकीन हैं अगर आप टूर्नामेंटों में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग आपके शहर से आपके मोहल्ला से लोग टूर्नामेंटों में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आप उनको डिस्टर्ब करें ये मेरी भी रिक्वेस्ट है उन तमाम दोस्तों से कि इस चीज का खास ख्याल रखें जो कि बहुत जरूरी है मैं फैसल भाई का काशिप जरगर का उस्ताद राजा इफ्तिखार काका का उस्ताद राजा ताहिर हबीब अफथोन सराय आलमगीर इनकी पूरी पार्टी का शुक्रिया अदा करते हुए इंशाल्लाह दोस्तों आपसे इजाजत चाहेंगे चंदोबार इंशाल्लाह हम आपको उस्ताद फैसल को मार के कुछ चंद ब्रीडर कबूतरों का शौक करवा के फिर हम आपसे इजाजत चाहेंगे अपनी दुआओं में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़ जी।